अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाई हम ठीक है, उम्मीद है कि आप लोग भी खैरियत से होंगे। दोस्तों, मुस्तकीम अहमद, बेट रोड, सहारनपुर। आज हम बात करेंगे खांसी के मुतालिक। इसके कई असबाब हैं। गर्मी और सर्दी के मौसम के शुरू में ये बीमारी शिद्दत से होती है। ठंडी चीज़ें ज़्यादा इस्तेमाल करना, तेज़ मसालेदार चीज़ों को खाकर फ़ौरन ठंडा पानी पीना, तंबाकू नोशी की, सिगरेट नोशी की, ये सब खांसी की अलामतें हैं। तरीदार चीज़ों का खाकर फ़ौरन ठंडा पानी पीना, ये भी खांसी की अलामत है। इसकी कई वजूहात हैं। खैर, इलाज की तरफ चलते हैं। अदरक रस आप लें। अदरक का रस 12 मिलीलीटर अदरक लेकर आप इसका पानी हासिल कर लें, 12 मिलीलीटर। और शहद लें। शहद अच्छा उम्दा वाला शहद हो, ये 12 ग्राम आप इसके अंदर मिक्स कर लें, मिला लें और इसको आप मिलाकर रख लें। दिन में 2-3 मरतबा इसको आप चाटें। साथ में लौंग सपिस्ता जैसे कि आप देख रहे हैं, लौंग सपिस्ता 6 ग्राम दिन में 2 मरतबा गर्म पानी के साथ लें और परहेज़ का ख्याल रखें। दही, लस्सी, वाइट चावल, अचार, आलू, गोभी, इन सब का परहेज़ करें। गर्म पानी का ज़्यादा इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह चंद दिनों के बाद आपकी शिकायत ख़त्म हो जाएगी, आपकी खांसी दूर हो जाएगी। तो भाई, जैसा कि आप जानते हैं, पहले भी हम आपको बता चुके हैं, वीडियो डाल चुके हैं कि हमारे यहाँ जिस चीज़ का इलाज है, ख़ासकर पीलिया सिंपल हो या काला हो, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ उसका बहुत अच्छा इलाज है। इसके अलावा मर्दों के पोशीदा अमराज, औरतों के पोशीदा अमराज, इन सब का इलाज अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ हो रहा है। जिस भाई को किसी चीज़ की शिकायत हो, कोई बीमारी है, वो हमसे रब्ता करें, इंशाअल्लाह आप ठीक होंगे। अस्सलामु अलैकुम।